अपने घर से दादी साइकिल चलाकर निकलती है। पीछे टोकरी में आम भरे हैं। रास्ते में रेगिस्तान आता है और एक आम का बीज रेत में गिर जाता है। वही बीज अंकुर बनता है, लेकिन तेज धूप में सूखने लगता है। तभी आसमान से एक दयालु पक्षी उतरकर कुएं से पानी लाता है। पौधा हरा हो जाता है, फल लगते हैं। दादी मुस्कुराती है। यही है उम्मीद की कहानी। लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें।